आज हमारे पास एक लैपटॉप आया है जो कस्टमर ने ऑनलाइन बुलाया है और उन्हें इसमें रैम अपग्रेड करवानी है और एसएसडी के पार्टीशन भी बनवाने हैं। कॉन्फ़िगरेशन चेक किया तो इसमें i3 का 10th जनरेशन प्रोसेसर, 8 GB रैम और 512 GB की एसएसडी है। तो सबसे पहले स्क्रू ओपन करके बैक कवर को बाहर निकाल लिया और चेक किया तो लैपटॉप में तो बस हार्ड डिस्क ही है। कस्टमर को हमने कहा कि एसएसडी लगवा लीजिए, पर उनका बजट नहीं था, इसलिए सिर्फ इसमें 8 GB की रैम ही लगा दिया और चेक किया तो डिस्प्ले भी आ गया और बैक कवर को लगा के स्क्रू भी लगा दिए। फिर एसएसडी के पार्टीशन बना के लैपटॉप कस्टमर को दे दिया। और वीडियो पसंद आया तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।